waterfall named Seven Beautiful, and in Azerbaijan language that means Yetti Güzel. But when the translates Seven Beautiful mean this waterfall have a स्टेप्स steps. ओके यानी अभी जो है ये बता रहे हैं कि हम जो है वो वाटरफॉल की तरफ जा रहे हैं। इसको 7 वाटरफॉल कहते हैं क्योंकि इसमें 7 स्टेप्स बने हुए हैं वाटरफॉल के। तो इसको जो है वो व्हाट वी कॉल इन अज़री ज़बान, अज़री लैंग्वेज, in Azerbaijan language Yetti Güzel. Yetti Güzel. Yeah, 7 beautiful. 7 beautiful. यही जो था यानी 7 beautiful. यत्ती 7 खूबसूरत जो है वो वाटरफॉल देखने जा रहे हैं। यत्ती 7 और गुज़ैल खूबसूरत। अच्छा, जो दिस इज वेरी ब्यूटीफुल रोड। Yeah. यहाँ पूरा जो है वो एक गांव वाला माहौल बना हुआ है। गाय हैं, बकरियां हैं और फुल टाइम। You don't want to go, please. अच्छा, वो मतलब खुद उनकी अपनी जो है वो रेंट वाली गाड़ियाँ हैं या अपनी पर्सनल गाड़ियाँ में, इस तरह से कह रहे हैं वीआईपी का मतलब उसमें 4-5 पर्सन्स होते हैं। अच्छा अच्छा, वीआईपी गाड़ी होती है अपना ही, मतलब वो इम्पोर्टेंट 300 वाह 500। क्या खूबसूरत यार रोड है, ज़बरदस्त, क्या बात है। What is the name of this area? This area name, right now we are on the way. Yeah. 7 beautiful. 7 beautiful waterfall. ये जो है गाबाला की तरफ जब आते थे वाटरफॉल है। यहाँ जब आप किसी भी टैक्सी में आएंगे या टूर ऑपरेटर्स के साथ आएंगे तो वो आपको यहाँ लेकर आएंगे। जब आप उनको कहेंगे कि हमने 7 वाटरफॉल जाना है, वो लिखा हुआ 7 गुज़ैल। हेलो चले जी, हम उस जगह पर आ गए जो स्प्रिंग आगे। तो ये जो है वो 7 वाटरफॉल। अच्छा, ये दे साफ्रान फ्रेश फ्रूट जो है वो पड़े हुए हैं यहाँ पे, और ये शहद है। ज़बरदस्त, यानी वो हम जाते हैं वाटरफॉल की तरफ। ये बिल्कुल वो उसकी तरह बना हुआ है जैसे कि ईरान में दरबंद का मकाम था, उसकी तरह है। यहाँ से वाटरफॉल तक जाने के लिए जो है वो पूरी एक ट्रैक करनी पड़ेगी आपको, तब आप वहाँ पहुँच सकते हैं। मैं पूरी ट्रैक तो नहीं दिखा सकूँगा क्योंकि वो वीडियो लंबी हो जाएगी, तो थोड़ा थोड़ा करके आपको मैं शॉर्ट में वो दिखाऊँगा। ये जी वो ट्रैक है वाटरफॉल का, देखते हैं पता नहीं कहाँ तक। बहरहाल वो पाकिस्तान में कश्मीर में जो अड़ंगकेल वाली ट्रैक है उससे बड़ी नहीं होगी। ओह, गिरते गिरते बच गए। भाई बहुत बड़ी ट्रैक है, और देखिए वहाँ ऊपर भी जो है वो लोग हैं, और ये बहुत ऊपर जाएगी, पता नहीं जा सकेंगे नहीं। फ़िलहाल तो मैं आपको यहाँ से वाटरफॉल दिखाता हूँ। ये इस तरह की जो है 7 वाटरफॉल है यहाँ पे, तो इसलिए इसको 7 खूबसूरत वाटरफॉल कहते हैं। ये भाई बहुत ही मुश्किल जो है वो ट्रैक है। हाँ, ऊपर से मैं आया हूँ सारी जगह घूम के। ये दूसरा वाटरफॉल है यहाँ का। ये हो गए 2 वाटरफॉल। चलिए जी, इस तरह 2 हो गए, अब तीसरे की तरफ चलते हैं।
तीसरा वाटरफॉल जो है उसको देखते हैं। तीसरा वाटरफॉल पहुंचने की कोशिश करते हैं। वो देख रहे हैं अभी, वहाँ से वहाँ घूमकर वहाँ जाना पड़ेगा। ये फुल वो बना हुआ है, स्ट्रेट है, यानी कि ऊपर की तरफ है। बहुत मुश्किल है यार, इतना मुश्किल ट्रैक टांगों ने जवाब दे दिया है। लगता है रात को नींद बड़ी अच्छी आएगी। ये देख रहे हैं वहाँ से, यानी कि ये दूसरे वाटरफॉल से यहाँ तक मैं आया हूँ। इस तरह के 3 और 5 और हैं। दिस इज़ द थर्ड वन। जी ये कह रहे कि ये जो है वो आखिरी पॉइंट है, इससे आगे ऊपर नहीं है। चले हमने चोटी जो है वो सर कर ली है। ये जो है हम आखिरी पॉइंट पे पहुंच गए हैं। ये बिल्कुल इसकी जो है वो लास्ट जगह है, आखिरी है वाटरफॉल की टॉप पे। चले यहाँ तक आपको पहुँचा दिया, दिखा दिया। अभी हम वापस चलते हैं, वापसी की ट्रैक आपको दिखाता हूँ मैं। चले जी वापसी में। वापसी जो है वो इतनी मुश्किल नहीं है। वापसी का थोड़ा सा ट्रैक आपको दिखाऊंगा, फिर हम आगे की तरफ जाएंगे। गबाला मेन पॉइंट। अरे वाह यार, वापसी तो बड़ी तेज़ी से हो रही है। वो देखें जी, वो नीचे जाना है हमने। चले मैं यहाँ से आगे चला जाऊँगा और आपको इस ट्रैक से फिर अल्लाह हाफिज़। वाह 7 ब्यूटीफुल वाटरफॉल गबाला जो है इसका अज़रबैजान के जो है एक इलाका है, एरिया है। जैसे हमारे यहाँ पाकिस्तान में नॉर्दर्न एरियाज़ हैं, तो ये इसका जो है वो नॉर्दर्न एरिया है, यानी नेचर है सारी। चलें यहाँ से जो है वो आपको अल्लाह हाफिज़। फिर मिलते हैं एक नई व्लॉग के साथ नई जगह पर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और जो मेरे चैनल को देख रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।